अस्सलामुअलैकुम। डिलीशियस कुकिंग विद हिना में आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ 3 मुख्तलिफ़ किस्म के स्नैक्स की रेसिपी, जो कि हम 2 इंग्रेडिएंट से बनाएंगे, ब्रेड से और आलूओं के साथ, और तीनों के मुख्तलिफ़ फ्लेवर होंगे और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की ये रेसिपी है। और बच्चों के टिफ़िन के लिए भी और टी टाइम के लिए भी बेहतरीन किस्म की ये रेसिपी है, जिसे बनाना भी नहायत ही आसान है। और 3 मज़ेदार की टॉपिंग भी इसकी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी। चलें अब हम लोग करते हैं बनाना स्टार्ट। यहाँ पे लिया मैंने 1 टेबलस्पून ज़ीरा और इसमें 1 टेबलस्पून ऑयल में इसे हल्का सा कड़कड़ा लिया, और साथ में लिया है 2 टीस्पून सुरख पिसी हुई मिर्चें। इसे हमने हल्का सा इसमें रोस्ट कर लेना है हल्की आंच पे। और अब मैं इसे 1 किलो आलू उबले हुए यहाँ पे लिए, उन्हें अच्छे से मैशर की मदद से मैश कर लिया, उसमें डाल दूँगी। और इसमें जाएगा अब गरम मसाला 2 टीस्पून के करीब, और नमक जाएगा हस्बे ज़रूरत। और इसे अब हम लोग इसमें मैं डालूँगी ऑरिगेनो 1/2 टीस्पून के करीब, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी बड़ा आलू का साइज़ ना रहे पीस, वो से इतने अच्छे से हमने मिक्स करना है। और गाइस ये फिलिंग हो चुकी है तैयार। यहाँ पे लिए मैंने ब्रेड, और ब्रेड के जो किनारे हैं वो कटिंग कर देने हैं, और ये भी हमने वेस्ट नहीं करने, इसको भी हम लोग इसी रेसिपी में यूज़ करेंगे। और यहाँ पे अच्छे से ब्रेड में ये आलू की फिलिंग लगा देनी है, और किनारों को भी अच्छे से कवर करना है गाइस। इतने अच्छे से तरीके से इवनली हमने इसे ना स्प्रेड करना है इसके ऊपर, और दूसरा स्लाइस इसके ऊपर रख के इसे 3 कोनों की शेप में कटिंग कर लेंगे, ट्रायंगल की शेप में। और आराम से ये हमारी हो जाएगी फर्स्ट इसकी शेप स्लाइस की। और ये देखें ज़बरदस्त किस्म के ये हो चुके हैं रेडी ट्रायंगल शेप के स्नैक्स। और हम दूसरी शेप तैयार करेंगे इसके भी ऐसे ही इवनली इसे आलूओं के मिक्सचर को इसमें स्प्रेड करेंगे, और दूसरा पीस इसके ऊपर लगा के और इसे हम लोग स्क्वायर की शक्ल में कटिंग कर लेंगे। और ये देखिए ये स्क्वायर भी हमारे हो चुके हैं रेडी। और ऐसे ही अब हम लोग इसकी तीसरी शेप रेडी करेंगे। यहाँ पे ब्रेड के किनारे कटिंग कर लिए हैं, और फिंगर शेप के रोल बना लूँगी मैं इन आलूओं के मिक्सचर के। और ये देखें ऐसे बना के, और साथ में अब इसके साथ लिया 1 बाउल में 1/2 बाउल मैंने दूध का ले लिया है, और उसके अंदर ये ब्रेड का स्लाइस इसे करेंगे डीप, और अच्छे से हाथ की मदद से इसे निचोड़ के, और फिंगर रोल इस आलूओं का रखने के बाद इसमें मैं डालूँगी मोज़रेला चीज़, और 1 स्लाइस उसका कटिंग किया हुआ डाल के इसमें, और इसे अच्छे से दबा के इसे इसका रोल शेप में इसको कवर कर देंगे। और हर तरफ से आपने इसे अच्छे से कवर करना है। ये देखिए ज़बरदस्त किस्म का ये ब्रेड रोल हो चुका है रेडी। ऐसे ही मैं दूसरा कर लेती हूँ गाइस। आप पानी भी इस्तेमाल कर सकते हो मैं इसे नरम करने के लिए ब्रेड को, लेकिन दूध से ज़्यादा मज़े का ये फ्लेवर आता है, और रेकमेंड तो मैं आपको दूध ही करूँगी, क्योंकि दूध से ज़्यादा मज़े का ये मिल्की सा फ्लेवर बनता है। और ये देखिए 3 शेप के हमारे स्लाइस हो चुके हैं रेडी। और यहाँ पे अब इसकी करती हूँ मैं टॉपिंग की तैयारी। और यहाँ पे लिया 1 कप मैंने बेसन का, और 1 कप ही मैदे का। और बेसन में भी नमक डाल रही हूँ, और मैदे में भी हस्बे ज़रूरत नमक इस्तेमाल करना है। और यहाँ पे मैं जो बेसन है उसमें मैं डाल रही हूँ 1 टीस्पून गरम मसाले का, और मैदे में भी 1 टीस्पून गरम मसाले का। और यहाँ पे अब मैदे में जो मिर्चें इस्तेमाल करूँगी वो 1 टीस्पून काली पिसी हुई मिर्चें इस्तेमाल करनी है। और यहाँ पे 1/2 टीस्पून के करीब मैं इसमें डालूँगी हल्दी बेसन में, और 1/2 टेबलस्पून मैं ऐड करूँगी इसमें दड़ा मिर्च का, और कसूरी मेथी का 1 टेबलस्पून डालूँगी बेसन में। और इन्हें अच्छे से दोनों को ड्राई मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे। और अब इसे पानी के साथ हम लोग मिक्स करेंगे, इसका अच्छा सा घोल इसे मिक्स कर लेंगे कि ना ज़्यादा थिक हो ना ज़्यादा पतला हो, दरमियाना सा बस। और ये देखें ये दोनों घोल हो चुके हैं तैयार, और ऐसे ही ज़बरदस्त किस्म के। और लेकिन जो ये मैदे का घोल है इसके अंदर मैं 1/2 टीस्पून ऐड करूँगी चिकन पाउडर का,
और इसे अब अच्छे से मिक्स करके हम लोग थोड़ी देर के लिए रख देंगे। और एक साइड पे मैंने लिया है अंडा, और जो हमने स्लाइस ब्रेड के उतारे थे उनके क्रम्स बना लिए, फ्रेश क्रम्स से इस्तेमाल करूँगी। और यहाँ पे रोल को हम लोग इसमें करेंगे अंडे में डिप अच्छे से, और चारों तरफ इसके फिर लगा लेंगे राउंड में ब्रेड क्रम्स जो हमने इसी ब्रेड के अभी उतार के बनाए हैं फ्रेश, वो इसके ऊपर भी कोट कर देंगे रोल्स के ऊपर। और दूसरी साइड पे ऑयल ऑयल में कर लेंगे फ्राई, गरम होना रख दिया था, उसमें मीडियम आंच पे हम लोग इसे फ्राई कर लेंगे और अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक। और अच्छे से इसमें जो दूध का गीलापन था ब्रेड का वो भी ड्राई हो जाएगा और चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। और ये देखिए कितना ज़बरदस्त किस्म का इन रोल पे कलर्स आया है और ये हो चुके हैं फ्राई। और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की ये रेसिपी है गाइस। अब मैदे वाली जो इसकी कोटिंग है उसमें मैं स्क्वायर शेप के वो डिप करूँगी और इनको पहले किनारों से करना है अच्छे से और फिर दरमियान से इसे डिप करना है। तो करके हम लोग इसे भी ऑयल में फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए एक साइड से दूसरी साइड चेंज करेंगे, इसका ज़बरदस्त सा कलर आने तक इसे भी फ्राई कर लेंगे। ये वाला कलर हमें चाहिए। और ये ज़बरदस्त किस्म के ये भी हमारे स्क्वायर शेप के स्नैक्स भी हो चुके हैं रेडी। अब बेसन वाली टॉपिंग के हम लोग कर लेंगे, उसे भी इसी तरह पहले किनारों को डिप करना है उसमें तीनों तरफ से, फिर उसे कंप्लीट डिप करके और इसे भी फ्राई कर लेंगे। किनारे इसलिए पहले डिप करने हैं ताकि उसकी फिलिंग बाइंड ना वो अच्छे से जुड़ जाए। और इसे भी अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक मैं फ्राई कर लूँगी। और ये 3 फ्लेवर के ज़बरदस्त किस्म के हमारे स्नैक्स हो चुके हैं गाइस रेडी। बहुत ही डिफरेंट किस्म के ये फ्लेवर बनते हैं और एक ही फीलिंग से, एक ब्रेड से हमने ये 3 फ्लेवर क्रिएट किए हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के हैं और जिसे बनाना भी नहायत ही आसान है। और बच्चों के तो ये ऑल टाइम फेवरेट होने वाले हैं। और ये देखिए कितनी ज़बरदस्त किस्म की इससे चीज़ निकल रही है और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का इसका ये फ्लेवर है। और दूसरे देखिए दोनों ये हमारे ट्रायंगल शेप्स के स्नैक्स हैं और ये स्क्वायर शेप के स्नैक्स हैं। इनकी टॉपिंग चेंज करने से इनका कलर लुक तो चेंज हुई, इनके फ्लेवर भी साथ में चेंज हुए। गाइस बनाएं, खाएं और मुझे दुआ में याद रखें।